पोलो गाड़ी है और इसमें तेल ना होने के कारण मालिक ने ऐसे ही चला दी। ये देखो पीस कितना बुरा हाल होया पड़ा, पीस आपस में चिपक गई जिस तरह वेल्डिंग कर दे। निकाल भाई इसको, पीस को निकाल बाहर। ये इसका देखो क्या उतना बुरा हाल पाया। हथौड़े से और पेचकस से निकाल ले, जब भी नहीं निकल पा रहा। देखो पीस का क्या हाल होया पड़ा।